तो दोस्तों, हम सभी लोग गाड़ी की अच्छी परफॉर्मेंस और माइलेज के लिए अपनी गाड़ियों की टाइम टाइम पे सर्विस करवाते रहते हैं, जिसमें कि लगभग 4 से 5 हज़ार रुपये का खर्च आता है। पर अगर मैं आपको बोलूं कि दुनिया में एक ऐसी भी गाड़ी है जिसकी सिर्फ ऑयल चेंज करने की चार्ज लगभग 13,60,000 रुपये है, तो आपको कभी भी विश्वास नहीं होगा। पर यह सच है। वो गाड़ी बुगाटी वेरोन है। जी हाँ, बुगाटी वेरोन में सिर्फ इंजन ऑयल चेंज कराने के 13,60,000 रुपये लगते हैं। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको इस फैक्ट के बारे में जानकर? और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें।